क्या आपको पता है एक्यूपंक्चर थेरेपी से ये जो आपको कानों में आवाज जो आती है, कई लोगों को जोर जोर से आवाज आती है, कई लोगों को धीरे धीरे आवाज सुनाई देती है, लगता है कि कुछ कान में सीटी बज रही है या हल्की हल्की झन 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 इस तरह की आवाज आती है। तो उस सबको ठीक करने में एक्यूपंक्चर थेरेपी काफी हेल्पफुल होती है, क्योंकि बॉडी में कभी भी एनर्जी इम्बैलेंसेस होती है। यदि एनर्जी एक्सेस है तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, और यदि एनर्जी डिफिशियंट है तो भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो डायग्नोसिस तो मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले आप इन पेशेंट का मेरा रिव्यू देख लीजिए, जिनको कि हम लोगों ने एक्यूपंक्चर ट्रीटमेंट दिया और कुछ ही सेशन में इनको पूरी तरह से ये प्रॉब्लम ठीक हो गया। फिर मैं आपको कुछ बेसिक एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बता देती हूँ, जिसका यूज करके आप इस तरह के प्रॉब्लम में आराम पा सकते हैं। मुझे कम से कम अभी 1.5-2 साल से टिनिटस का प्रॉब्लम हो रहा है। तो टिनिटस में यूजुअली आपके कानों में बहुत ज़ोर से आवाज़ आती रहती है और वो कंटिन्यूस आवाज़ होती है। और मैं खुद एक थेरेपिस्ट हूँ, तो मेरे को पता है इसका क्योर तो एलोपैथी में तो है ही नहीं। तो मैं ढूंढ रहा था कि कैसे इसको ठीक करूँ मैं। तो जब जाके मेरे को पता चला कि एक्यूपंक्चर में इसका इलाज हो सकता है, और एक अच्छा एक्यूपंक्चरिस्ट ही इसको, जिसको अच्छी खासी टीसीएम की नॉलेज है, वही कर सकता है ये काम। तो मैंने जहा जी के क्लिनिक में जो मीरा रोड में है वहाँ पर गया, और प्रणव जी उनका नाम है, तो उनको मिला। तो उन्होंने मेरे को कम से कम 5 सेटिंग्स में ही मेरा जो टिनिटस की जो आवाज़ है वो कम से कम 70% से 85% रिड्यूस कर दिया। हार्डली 5 सेटिंग्स अभी हुए हैं मेरे, और मेरे को काफ़ी अच्छा फील हो रहा है अभी फ़िलहाल। तो 75% तो मेरा कम से कम ठीक ही हो गया है यूजुअली आवाज़, और जो ईयर प्रेशर था वो तो कम से कम 70 to 80% और क्लियर हो गया है। क्योंकि इसमें क्या होता है, तुम्हारे ईयर में भी बहुत प्रेशर जमा हो जाता है, जिससे तुमको चक्कर आते हैं और गिडीनेस फीलिंग होता है, कभी कभी वॉमिटिंग आती है। तो मैं तो ये कहूँगा, थैंक यू प्रणव जी, आप ऐसे ही सबको क्योर करते रहना और हील करते रहना, क्योंकि यहाँ पे और भी बहुत सारे बीमारियों के इलाज भी होते हैं जो साइटिका वाले मैं देखता हूँ आते हैं यहाँ पर पब्लिक, जो बोन रिलेटेड इश्यूज रहते हैं और बहुत सारे इश्यूज हैं। तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप जा क्लिनिक, जो फिजियोथेरेपी क्लिनिक है सेक्टर 10 में, वहाँ पर आकर विजिट करें। थैंक यू, आपके इस रिव्यू से बहुत लोगों को फायदा होगा। कई लोगों को इस तरह की जो आवाज आती है वो लिवर यांग राइजिंग की वजह से आती है, और कई लोगों को किडनी डिफिशियंसी की वजह से इस तरह की आवाज आती है। तो ये जो हाई पिच साउंड आती है, बहुत जोर जोर से जो आवाज आती है, वो एक्सेस कंडीशन होती है। वो ज्यादातर केस में लिवर यांग राइजिंग की वजह से आती है। तो उस तरह से जब हम डायग्नोसिस करते हैं पेशेंट का, उसके हिसाब से जब हम पॉइंट्स लगाते हैं तो वो ज्यादा इफेक्टिव होता है। और कई लोगों को जिनको थोड़ी थोड़ी आवाज, हल्की हल्की आवाज लगता है कि दिन भर कान में बज रही है, तो वो सब किडनी डिफिशियंसी की वजह से आ सकती है। तो क्या कंडीशन है वो तो आपके जो भी एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट हैं वही आपका डायग्नोसिस कर सकते हैं, और उसके हिसाब से आपको पॉइंट्स बता सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी आपको कुछ बेसिक पॉइंट्स बता रही हूँ, जिसका कि यूज करके आप आराम पा सकते हैं। चलिए पॉइंट समझ लीजिए कि पॉइंट का लोकेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए, हर एक के थंब पे यहाँ पे बीच में ये उठा हुआ एक पार्ट होता है, जो जिस तरह से हमारा नाक उठा हुआ है, क्योंकि सुजोग में ये एरिया हमारा फेस का आता है, तो जिस तरह से हमारा नाक उठा हुआ है, इसी तरह से बीच में थंब में ये उठा हुआ पार्ट होता है। तो ये नाक हो गया, एंड नाक के ऊपर दोनों ही साइड में ये हमारा आंख हो जाता है। यहाँ पे इस तरह से ये हमारा आंख हो गया। अब आंख के पैरेलल में इस साइड में कान आ गया। यहाँ पे ये देखिए साइड में ये हमारा कान आ गया, दोनों ही साइड में। इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये हमारा यहाँ पे कान हो गया। तो इस जगह पे क्या करना है आपको, इस तरह से एक मूंग का सीड इस तरह से आप टेप में लगा देंगे, और इस जगह पे इस तरह से आप इसको लगा के छोड़ देंगे, और लगा के इसको 8 से 10 घंटा 12 घंटा रोज लगाना है आपको। और बीच में
एक दो बार इस तरह से जब आप प्रेशर कर देते हैं तो धीरे धीरे देखेंगे कि कान में जो कोई भी तकलीफ आ रही थी तो उसमें ये आपको आराम मिलने लगेगा। आपके कान में दर्द हो या आवाज आ रही हो या कुछ भी कान से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको सिर्फ इस पॉइंट्स पे यदि आप प्रेशर करते हैं, नहीं कुछ है तो सिर्फ आप इस तरह से पकड़ के यदि आप प्रेशर भी करते हैं तो आपको आराम मिलने लगेगा। और यदि आप इस पे सीड लगा के प्रेशर करते हैं तो और ज्यादा इफेक्टिव है। यदि इससे भी आपको आराम नहीं मिलता है तो फिर आप जरूर जाएं किसी भी एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट के पास जिनको की अच्छी जानकारी है, उनके पास जाएं तो आपको ये प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो सकती है। लोकल पॉइंट्स में यहाँ पे जब आप इस तरह से मुंह खोलते हैं तो यहाँ पे आपको एक गड्ढा जैसा बनता है, तो यहाँ पे भी आप रेगुलर इस तरह से मसाज किया करें या फिर इस तरह से मालिश किया करें, तो इससे भी आपको कानों की जो भी समस्या है उसमें आपको आराम मिलने लगेगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।